गाइस तो ये खांसी पता नहीं कब से मुझे है गैस। तो गाइस मैं तो अभी ठीक हूँ, बस सिर्फ खांसी का मेरी नाक बंद है। ठीक, सिर्फ खांसी जरा वो नाक बंद है और गतरा एंड नाक बंद, बस गले की वजह से ये तो ठीक हो जाएगा। फिर मैं तो वीडियो ज़रूर आएंगे पर तुम आपको अपडेट के लिए बताए। तो गाइस इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करना गाइस। 77 सब्सक्राइबर्स नाचो गाइस, बस 100 सब्सक्राइबर्स चाहिए। 100 क्या आप आगे भी करना, 100 देना, फिर 100 पे एक स्पेशल वीडियो आएगी गाइस। 100 सब्सक्राइबर्स, फिर 101, 102, 1000 सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे। 1K सब्स बॉयज़, लेट्स गो। इंसेन।